तो मित्रों, कैसे हैं आप सब। ये मेरी सोशल मीडिया की पहली वीडियो होने वाली है एंड इस वीडियो में अपने वीडियो एडिटर फ्रेंड्स की हेल्प करूंगा कि किस तरह से वो जो ट्रेंडिंग साउंड इफेक्ट्स है उन्हें सर्च कर सकते हैं। तो दोस्तों, होता ये है कि जब भी हम कोई वीडियो एडिट कर रहे होते हैं तो उस वक्त हम बहुत सारे हमारे मन में थॉट्स चल रहे होते हैं कि हम अपने वीडियो इफेक्ट्स के लिए इस तरह के साउंड्स यूज करेंगे। जैसे से आप अपने साउंड्स को सर्च करना शुरू करते हैं, आप गूगल पे सर्च करते हैं अपने साउंड इफेक्ट्स को जो कि आप सोच रहे होते हैं, लेकिन आपको एग्जैक्ट रिजल्ट जो है वो मिल नहीं पाता। तो आपको किस तरह सर्च करना है वो मैं आज आपको बताने वाला हूँ। आपको सिंपली गूगल पे जाना है और टाइप करना है myinstants.com। आप जैसे ही वेबसाइट गूगल पर सर्च करेंगे आपको वहाँ पे काफी सारे ट्रेंडिंग साउंड इफेक्ट्स मिल जाएंगे, मीम साउंड्स मिल जाएंगे। वहाँ पे आप सिंपली राइट क्लिक करके उस डाउनलोड हो जाएगा और सिंपली अपने वीडियो में यूज कर सकते हैं। आपको कॉपीराइट का कोई इशू नहीं आएगा। अगर आपको वीडियो पसंद आती है तो फॉलो जरूर करें एंड किसी और टॉपिक पे अगर वीडियो चाहते हैं तो मुझे कमेंट जरूर कर सकते हैं। थैंक यू सो मच।